जब तक हड्डियों में दम है, वालिद तड़प तड़प कर मेहनत करके आपको खिलाएगा। Once he leaves the world, then nobody is there for you to care. आपका केयर करने वाला कोई इस रूह ज़मीन पे नहीं मिलेगा। जब तक जिंदा है उनकी कदर करें, उनकी दुआएं लें, अपने आप को काबिल बनाएं, स्किल्स डेवलप करें, गुनाहों से बचें। इंशाअल्लाह आप लोग खूब तरक्की करेंगे। आपने कुरान सीखना शुरू करें। देखें कुछ बच्चियां माशाअल्लाह फुल डे की, और फुल डे के बच्चे कितने अच्छे अंदाज में कुरान, अल्लाह ये तमाम बच्चियों को ऐसे कुरान पढ़ने वाला बनाता है। आपने शादी करना है कल, आपके बच्चे होंगे कल, उन्हें कौन कुरान सिखाएंगे? अल्लाह हिफाजत फरमाए। आज कई नौजवान बच्चे सूरह फातिहा से महरूम हैं, पढ़ने नहीं आता है सूरह फातिहा, नमाज का तरीका नहीं, बाप का जनाजा है, जनाजे की नमाज की दुआ नहीं आती है नौजवान को, 100 गाने सुना देते हैं, डांस कर देते हैं एनुअल डेज में, स्कूल डेज में, लेकिन नमाज का तरीका नहीं, जनाजे की नमाज नहीं, बाप की नमाज